अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। चलिए देखिए मैं क्या बना रही हूँ डिनर में, आपको दिखाते हैं। मेरा सिंपल सा खाना है और हम लोग ज़्यादातर सिंपल खाना ही पसंद करते हैं। ये देखिए मटर और गोभी की जो है एकदम सिंपल वाली सब्ज़ी बना रहे हैं और दाल चावल हमारा बन गया है। ये सब्ज़ी ना मटर और पत्ता गोभी की सब्ज़ी सिंपल बहुत यम्मी लगती है दाल चावल के साथ में। मैंने धनिया भी डाल दिया है। धनिया जो है ना कभी भी गर्मा गर्म में नहीं डालने का, नहीं तो काली पड़ जाती है, थोड़ा रुक के डालने का। थोड़ा धनिया मैं बचा के जो है ना इसमें सब्ज़ी भी डाल रही हूँ और थोड़ा बाद में पकने के बाद डालूँगी। आटा गूँथा हुआ है, अब रोटी जा रही बनाने। आप लोग डिनर में क्या बनाएं ज़रूर कमेंट्स करना। मेरा सिंपल सा डिनर आपको कैसा लगा ये भी बताना। मेरा ब्लॉग पसंद आया तो लाइक करना। अल्लाह हाफिज़।